शहर की वाईफाई भरी जिंदगी से जब हम इन वादियों में आते हैं तो बहुत ही सुकून महसूस होता है। हम सब इतनी दौड़ भाग में व्यस्त हो जाते हैं कि शायद ये सुकून कहीं पीछे ही छोड़ आते हैं। कभी कभी समय निकाल के खुद के लिए ऐसी वादियों में आना चाहिए ताकि कम से कम हम हमारे नेचर के साथ जुड़ सकें।